हेलो यमराज, मैं बांगड़ बिल्ला बोल रहा हूँ शैतान चौराहे से। यहाँ पे एक मनुष्य अपना आपा खो बैठा है, दिन भर से चूतिया पे करे जा रहा है, जो कि मेरे सहन शक्ति के बाहर जा रहा है। अब मैं इसे मृत्यु दंड देने वाला हूँ, तो आप शीघ्र अतिशीघ्र यहाँ आइए और इसे अपने साथ मृत्यु लोक लेके जाइए। धन्यवाद। मादर चोद। Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep